साइड में रखते हैं, बड़े भाई को साइड में रखते हैं, छोटे भाई जो है वो खोलते हैं। दिस इज द ब्लैक एंड दिस इज द ब्लू। अगर ब्लू के बारे में बात करूं, थोड़ा लाइटर वेरिएंट आ गया है एंड प्रोबेबली दिस लुक्स स्लाइटली बेटर। ओके, देखेंगे, सब कुछ देखेंगे। और वही है दोस्तों, केबल एंड डॉक्यूमेंटेशन, दैट्स अबाउट इट। लेट्स लुक एट मैक्स प्रो मैक्स। लेट्स डू इट बड़ा भाई। दिस इज द पर्पल कलर, द न्यू कलर जो है वही है ये। एंड लुक एट दैट। मतलब एरशाद ने कहा कि इतना अच्छा नहीं दिखता है, बट आई विल डेफिनेटली डिफर फ्रॉम हिज थॉट प्रोसेस। आई लव दिस कलर। इसे जो फील है ना, इन हैंड फील, इट इज एग्जैक्टली द सेम। मतलब आई हैव बीन यूजिंग iPhone 13 Pro Max और जो फुटप्रिंट है नियरली नहीं, टोटली 100% सेम। मैं